हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। तो आज शाम को अचानक बहुत तेज़ हवा चलने लगी, जिससे कि पूरी सड़क डस्ट से भर चुकी थी और थोड़ी देर में बारिश भी शुरू होने वाली थी। तो हम लोग निकल पड़े थे कोई सेफ जगह की तलाश में, मतलब जहाँ पे सिर के ऊपर थोड़ा सा छत मिल सके। तो देखते हैं कहाँ तक जा सकते हैं हम। फिलहाल हवाएं बहुत तेज़ हैं और जो कि मैं देख ही पा रहे होंगे आप लोग कि मैं R15 चला रहा हूँ। तो R15 में जो वाइज़र गाड़ी होता है वो, तो उसमें विंड ब्लास्ट बहुत मैटर करता है। लेकिन चलो किसी तरह चले जाएंगे। और यहाँ इस ट्रक वाले को देखिए कहाँ से जा रहा है ये। एक तो हवाएं इतनी तेज़ चल रही हैं, ऊपर से ये ट्रक वाले को देखिए। कमेंट में बताइए ऐसे ट्रक वालों के लिए आप क्या कहना चाहेंगे। तो राइड एंजॉय कीजिए गाइस। So guys, make sure you like and subscribe, and if you enjoy this video, please share this video with your friends and keep watching.
थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो गाइस। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक स्टे सेफ।